वर्सेस शेर। मैं हूँ कुत्ता और मैं हूँ शेर। तो जो कुत्ते को पसंद करते हैं वो लाइक एंड सब्सक्राइब करो, और जो शेर को पसंद करते हैं वो भी लाइक एंड सब्सक्राइब करो। चलो देखते हैं कौन जीतता है। मैं एक फालतू जानवर हूँ और मैं एक जंगली जानवर हूँ। मुझे जंगल में रहना पसंद है और मुझे बस्ती में रहना पसंद है। मैं किसी के सामने नहीं झुकता, बल्कि अपने सामने सबको झुका के रखता हूँ। लेकिन मैं रोटी और बोटी के लिए गुलाम बन जाता हूँ। मैं तो जंगल का राजा हूँ और तू एक गुलाम है। मैं सभी जानवरों में से वफादार जानवर हूँ और मैं सभी जानवरों में से दमदार जानवर हूँ। वैसे आपको सबसे ज्यादा डर किससे लगता है? कमेंट